Today I am going to tell you a conversational internet acronyms and slang, and some of them I have told you yesterday. Today I will tell you a social media slang, best practice on using social media slangs and acronyms, and how to maintain the brand voice, how know when to use the right slang, don't try too hard, and know what slangs your audience is using. अब आप अपने audience को जानने के लिए slangs को किस तरह से use करें, brand voice कैसे use करें, right slang कब कहाँ पे use करें, और बहुत अधिक hard होकर अपने viewer को ना बोलें, और कौन सा slang कहाँ पे use करें, इसको ये सारी चीजें हम आज बताएंगे. और आप ये जानते हैं कि acronyms को या slangs को हम as a hashtag भी use कर सकते हैं, और जब इनको hashtag जैसा use करते हैं तो हमारे video या picture की visibility बढ़ जाती है. अब कैसे इसको use करेंगे ये हम आपको बता रहे हैं. Conversational internet acronym and slangs. Most social media acronyms are less business related and more casual and conversational. ज़्यादातर ये slangs जो होते हैं business से कम और conversation में ज़्यादा use होते हैं. Lot of them have been around online for years. While others are a bit more recent, you will often find these acronyms used in public posts that your followers make on share or in other comments on your post. ज़्यादातर लोग comments और post में और शेयर करते समय इसको यूज करते हैं. इट्स गुड टू नो दैट देयर सोशल मीडिया एब्रिविएशन मींस सो यू नो व्हाट योर ऑडियंस इज सेइंग एंड प्रोवाइड देम विद अ रिलेवेंट रिस्पांस इफ नीडेड. अब आप मान लीजिए लाइव पे गए और वहाँ पे लोगों ने स्लैंग लिखना शुरू किया, तो आपको पता ही नहीं रहेगा कि क्या वो कह रहे हैं और आप प्रॉपर रिस्पॉन्स नहीं कर पाइएगा, इसलिए आप स्लैंग्स को फेंक लीजिए. सम ऑफ दीज एब्रिविएशंस आर ऑल्सो यूज एज हैशटैग. इन सब एब्रीविएशन को कुछ हम हैशटैग में भी यूज कर सकते हैं, और जब हैशटैग में यूज करते हैं तो हमारे पोस्ट और वीडियो की व्यूज जो होती है वो बढ़ जाती है. अब AFAIK, as far as I know, अब आई विल टेल यू वन बाय वन अबाउट दीज एब्रीविएशंस. AMA, ask me anything, कुछ भी पूछो भाई. BRB, be right back. BTAIM, be that as it may. जैसे ही हो, जैसा है वैसा ही कर रहो. BTS, behind the scene. Use this social media acronym when you are giving your followers behind the scene look at what your brand is doing. आपके ब्रांड क्या कर रहा है उसको बताने के लिए इसको यूज करें. BTW, by the way. DAE, does anyone else. DYK, did you know, जानते हो कुछ. ELI 5, explain like I am 5. Often used in forum like Reddit when people are looking for simplest explanation to more complex topic. जब बहुत complex topic को simple में बताना हो तो ELI 5 लिखते हैं. FBF, FB, flashback Friday, a theme in which people share old picture and pose with their followers so they can get the views. FBO, Facebook official. When you make a public announcement on Facebook about a live event such as new relationship, a change of job, then it is FBO. Follow Friday, a trend that start out on Twitter and involve giving a shout out to people that you think deserve more recognition and followers. जब ज़्यादा recognition और follower आप चाहते हैं तो आप अप्लाई किए. FOMO, fears of missing out. This often spurs people's desire to keep up with social media in general and is also often tagged for making such as through limited deals, exclusive product reveal and other tactics. आपको कोई चीज खोने का जब डर हो तो FOMO लिखते हैं. FTFY, fix that for you. अरे ये तो आप ही के लिए है. FTW, for the win. FYI, for your information. G2G or G2T, GTG, go to go. GG, good game. GTR, got to run.
HBD, happy birthday. HIFW, how I feel when HMB hit me back, HMU hit me up, ST or H flex hat tips used for acknowledging, appreciating or the dunking other user, STH, here to help, happy to help, ICYMI in case you missed it, typically used when sharing content that not too current. इसमें घबराने की बात नहीं है, जब धीरे धीरे आप इसको यूज करने लगिएगा तो ये सारे आपको धीरे धीरे याद हो जाएंगे। लेकिन अगर नहीं समझ में आता है, कोई आपको कमेंट करता है, तो हम ये लिस्ट जो आपको दे रहे हैं उससे आप उसको कंसिडर करके समझ सकते हैं। IDC, आई डोंट केयर, IDK, आई डोंट नो, IKR, आई नो राइट, ILY, आई लव यू, IMHO, इन माई हम्बल ओपिनियन, IMO, इन माई ओपिनियन, IRL, इन रियल लाइफ, JK, जस्ट किडिंग, यूज फॉर कन्वेइंग अ लाइट हार्टेड टोन, LMAO, लाफिंग माई ए स्टार ऑफ, LMK, लेट मी नो, LMS, लाइक माई स्टेटस, यूजिंग फॉर इन्वाइटिंग पीपल टू एंगेजिंग विद अ पोस्ट, LOL, लाफिंग आउट लाउड, MCL, मैन क्रश मंडे, MFW, माई फेस, वेन, MTFBWY, मे द फेस बी विथ यू, अ स्टार वॉर रेफरेंस कॉमनली यूज टू गिव एनकरेजमेंट देने के लिए लिखते हैं, NBD, नो बिग डील, NM, नॉट मच, NSFW, नॉट सेफ फॉर वर्क, NVM, नेवर माइंड, OH, यूज एज अ कॉन्टेस्ट फॉर कोर्ट्स, OMW, ऑन माई वे, OOTD, आउटफिट ऑफ द डे, OP, ओरिजिनल पोस्टर, OTP, सभी जानते हैं, 1-2 पेयरिंग, कॉमनली यूज इन अ फैंडम, रिफर टू पीपल ऑफ फ्रैक्शनल करेक्टर्स दैट यू कंसिडर द परफेक्ट पेयर और कपल, PPL, पीपल, ROFL, रोलिंग ऑन द फ्लोर लाफिंग, रोलिंग ऑन द फ्लोर लाफिंग, माई ए स्टार ऑफ, SWF, सेफ फॉर वर्क, SMH, शेकिंग माई हैंड, TBH, टू बी ऑनेस्ट, TBBH, टू बी ब्रूटली ऑनेस्ट, TBT, थ्रो बैक थर्सडे, TFW, दैट फीलिंग वेन यूज फॉर शेयरिंग अ रिलेटेबल एक्सपीरियंस, TGIF, thanks God, it's Friday, till today I learn, TL, semicolon DR, too long, didn't read, बहुत दिनों से नहीं पढ़ा, TMI, too much information, जैसे आप किसी का वीडियो देखते हो, आपको इंफॉर्मेशन अच्छी लगती तो वहाँ इसको यूज कर सकते हैं, WBU, what about you, WBW, what back Wednesday, follow the same theme as FBF and TBT, throwback Thursday like FBF that this involves sharing old photo or post, WFH, work from home, आजकल जैसे हम लोग कर रहे हैं, YOLO, you only live once, अब social media slangs क्या होते हैं, While social media acronyms are extremely useful for anyone handling social, knowledge of internet slang is equally important. अब जैसे acronym important होते हैं, वैसे slang important होते हैं. Social media user come up with the new slangs and abbreviation all the time. It will help you to understand your audience better than understand the most popular used social media slang. अब जैसे ये cartoon बना है, a shrug expression used to convey indifference, often used in place of whatever, doesn't matter, who knows or why not. अब इसका वो दिखा रहा, क्यों नहीं कर सकते भाई, कर सकते हैं. Clickbait, the practice of using a provocative title with the sole purpose of driving click. अब आप ऐसी टाइटल यूज करते हैं जिससे कि आदमी उसको क्लिक करे थंबनेल को, लेकिन एक्चुअली में जो
ऊपर थंबनेल पे लिखा होता वो अंदर नहीं होता, केवल वो इसलिए यूज होता है कि आपका थंबनेल पे लोग क्लिक करके वीडियो को देखें। क्रे एब्रिविएशन ऑफ क्रेजी, क्रेजी के लिए क्रे यूज करते हैं। क्रश इट, एंड समवन डूइंग पर्टिकुलरली वेल ऑन समथिंग दे आर क्रशिंग इट, बहुत अच्छा आप कुछ कर रहे हैं तो क्रश इट लिखेंगे। फेस पाम, व्हेन समवन डज और से समथिंग दैट सन बिलीवेबली स्टूपिड, आप कुछ ऐसा बेवकूफी भरा कुछ कह रहे हैं तो उस तरह का फेस का एक्सप्रेशन दिखेगा। फैम, शॉर्ट फॉर फैमिली, रिफर टू अ पर्सन और ग्रुप ऑफ अ पीपल टू कंसिडर द फैमिली, जैसे हम लोग कहते हैं ना कि फेसबुक के हमारी फैमिली है। फायर, व्हेन समथिंग इज एक्सेप्शनली गुड द फायर इमोजी ऑफन यूज फॉर सेम पर्पस, अब ये जैसे चैटिंग में हम देखते थे कि फायर जलती हुई आ रही, लेकिन उसका मतलब नहीं समझ में आता था, उसका मतलब यही है कि वो आदमी बहुत अच्छा काम कर रहा है जिसको आदमी फायर का दे रहा है इमोजी। आई कांट इवन इंडिकेट द स्पीकर इन एबिलिटी टू कन्वे देयर इमोशन बिकॉज दे आर आइदर ओवरजॉयड और फ्रस्ट्रेटेड, अब आई कांट इवन में खुशी भी हो सकती है और फ्रस्ट्रेटेड भी हो सकता है आदमी। इट्स मी यूज व्हेन समवन कैन रिलेट टू समथिंग यूजली अ कोट और हिंट्स। लिट यूज टू डिस्क्राइब समथिंग दैट्स हैपनिंग, जो हो रहा है उसको डिस्क्राइब कर रहा है। ऑन फ्लीक, ऑन पॉइंट। सैवेज, व्हेन समवन और समथिंग इज एक्सट्रीमली हार्श, ऑफन यूज्ड एज अ कमेंडेशन, अब बहुत खराब कुछ वो होगा तो बोलेगा, कोई कहेगा तो वो सैवेज में आएगा। स्ले, लाइक क्रशिंग इट, यू आर स्लेविंग समथिंग इफ यू डू इट एक्सेप्शनली वेल, बहुत अच्छा है तो स्ले खाएंगे। स्लाइड इन टू समवन डीएम, द प्रैक्टिस ऑफ रैंडमली सेंडिंग अ डीएम टू सम, अब डीएम तो हमने कल बताया थे डायरेक्ट मैसेजिंग है। स्क्वाड गोल, अ टर्म यूज टू डिस्क्राइब समथिंग दैट यू वुड लाइक योर ग्रुप टू बिकम और अचीव, अपने गोल को अचीव करने के लिए जो हम यूज करते हैं वो है स्क्वाड गोल्स। थर्स्टी, व्हेन समवन इज टू ईगर टू सीम टू डिस्परेट, बहुत डिस्परेट हो कि नहीं हमें तो मोनेटाइजेशन कराना ही है वीडियो का, हमें तो 1000 सब्सक्राइबर करने ही है। थ्रोइंग शेड, द एक्ट ऑफ पब्लिकली डिनाउंसिंग और डिस्परेटिंग डिसरिस्पेक्टिंग समवन, अब किसी को उल्टा सीधा बोलने के लिए, डिसरिस्पेक्ट करने के लिए, रिस्पेक्ट ना करने के लिए इसको यूज करते हैं। ट्रेंड जैकिंग, व्हेन यूजर टेक ओवर अ ट्रेंडिंग टॉपिक विद अ इररिलेवेंट कंटेंट, अब ट्रेंडिंग टॉपिक नहीं है और उसको इररिलेवेंट ढंग से यूज कर रहा तो ट्रेंड जैकिंग कहलाएगा। यस, द पर्टिकुलरली एंथुसियास्टिक फॉर यस, यू कुड यूज अ मेनी ए एज यू वुड लाइक, यस कहने की जगह यस, वो सब स्लैंग्स है। बेस्ट प्रैक्टिस ऑन यूजिंग सोशल मीडिया स्लैंग्स एंड एक्रोनिम्स, although knowledge of these social media acronyms and internet slang is important, that doesn't necessarily mean you should fill up your social media posts with them. Here are few best practices to help you use them. कैसे slang को use करें वो बता रहा है। Maintain your brand voice. Regardless of how well you know and understand social media language, you should use it only if it's truly fit your brand voice. अब आप कोई अपने प्रोडक्ट को बता रहे हैं तो स्लैंग्स तभी यूज करिए अगर आपके ब्रांड को वो सूट करे। फॉर एग्जाम्पल, कंपनीज लाइक कैनवा मैनी मेंटेन अ कैजुअल ब्रांड वॉइस, बट इट डजंट ट्राई टू हार्ड टू यूज दिस पॉपुलर सोशल मीडिया एब्रिविएशन एंड स्लैंग, अब हर जगह स्लैंग आदमी नहीं यूज कर सकता, अब आया कस्टमर आप स्लैंग में बात कर रहे हो वो आपको समझ ही नहीं रहा है तो आपका स्लैंग बोलने का कोई मतलब नहीं है। इट स्टिल यूजेस अ कैजुअल टोन व्हेन एड्रेसिंग फॉलोअर ऑन सोशल मीडिया बट डजंट पोस्ट ट्रेंडिंग सोशल मीडिया लैंग्वेज व्हेन इट डजंट फिट, अब तो आप किसी को पॉसिबली स्लैंग यूज करने के लिए नहीं बोल सकते और वहाँ स्लैंग मत यूज कीजिए जहाँ पे आदमी समझे ही ना उसको, क्योंकि अगर आप अपने ब्रांड के से रिलेटेड काम कर रहे हैं तो वो आदमी समझेगा ही नहीं तो आपको
आपकी बातों को वो नहीं समझ पाएगा. नो वेन टू यूज द राइट स्लैंग. इवन इन केस ऑफ कंपनीज दैट हैव मोर कैजुअल ब्रांड वॉइस, इट्स नॉट ऑलवेज गुड आइडिया टू यूज कैजुअल सोशल मीडिया लैंग्वेज. यू हैव टू केयरफुली असेस द सिचुएशन एंड नो द राइट टाइम टू यूज द राइट एक्रोनिम्स. फॉर इंस्टेंट अ कस्टमर कमिंग टू यू विद अ कंप्लेंट मे नॉट अप्रिशिएट इट वेरी मच इफ यू आस्क देम टू हिट यू अप. इंस्टेड यू कुड टेल दैट you are HTH, hit you up, HYU की जगह HTH बोल रहा है. तो फिर भी हो सकता है कुछ कस्टमर इसको ना समझे, तो आप स्लैंग उस जगह बेटर है कि ना यूज करें. डोंट ट्राई टू हार्ड. वन ऑफ द वर्स्ट थिंग अ ब्रांड कुड डू इट ट्राई टू हार्ड टू स्टे रेलेवेंट एंडिंग अप विद लाफिंग स्टॉक. This best practice goes hand in hand with the first two tips. Try not to force it if it doesn't fit your brand, voice or situation. But even if you are not going to use a lot of slang yourself, understanding these popular social media acronyms will help you to understand your audience and their replies better. आप भैंस के आगे बीन बजाओ, भैंस खड़ी पगुराए. तो ऐसे लोगों के सामने स्लैंग ना यूज करिए जो उसका मतलब ही ना समझे, अदरवाइज कस्टमर आपका वापस चला जाएगा और आप स्लैंग ही बोलते रह जाइएगा. तो वहीं पे यूज करिए जहाँ पे लोग उसको समझें. नो व्हाट स्लैंग योर ऑडियंस इज यूजिंग. मोस्ट इम्पॉर्टेंटली नो एग्जैक्टली व्हाट काइंड ऑफ इंटरनेट स्लैंग योर ऑडियंस इज यूजिंग थ्रू सोशल लिसनिंग. ज़्यादातर लोग स्लैंग्स जो सोशल मीडिया है उस पर सुनकर ही सीखते हैं. मेक द मोस्ट ऑफ द स्प्राउट सोशल लिसनिंग फंक्शनिंग टू लिसन टू ऑन योर ऑडियंस कन्वर्सेशन. दिस इज अ ग्रेट वे टू आइडेंटिफाई कॉमन फ्रेजेस एक्रोनियम्स इन द पोस्ट सो यू कैन अंडरस्टैंड देयर लैंग्वेज. हाउ ऑफन, तो ज़्यादातर लोग सुन के ही सीखते हैं, लेकिन अगर कहीं पे आपको दिक्कत होती है तो आप मेरी लिस्ट को यूज़ करके उसको मतलब समझ सकते हैं. और मैंने इसी कन्वीनियंस के लिए इसको बनाया, ना कि इसलिए कि आप हर समय स्लैंग यूज़ करिए. हाउ ऑफन डू यू यूज़ एक्रोनियम एंड स्लैंग इन योर पोस्ट. आप कितने बार इसको यूज़ करते हैं, प्लीज़ टेल मी इन कमेंट. एंड हाउ मैनी यू नो. Is this video help you to understand some slangs used by others and you don't know? अब दूसरों के द्वारा use किया गया है slangs और आप नहीं समझते थे, तो इस video को देख कर slangs को आप अगर इसमें हैं list में तो आप समझ सकते हैं. This is all viewer. Thank you. If you like it, please share and subscribe to help those who do not know the new slangs and do not know this language of social media. Thank you.